नमस्कार साथियों। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी समस्या के बारे में जो छोटी लगती है, लेकिन अगर समय पर ध्यान न दिया जाए तो बड़ी सावधानी बन जाती है। वो है खांसी। बच्चों में खांसी, बुजुर्गों में खांसी, मौसम बदलते ही खांसी, रात को बढ़ने वाली खांसी, सूखी खांसी और चाहे बलगम वाली खांसी हो। आखिर बार बार क्यों होती है खांसी और आयुर्वेद में इसके बारे में क्या लिखा है और आयुर्वेद क्या कहता है, आज मैं आपको पूरा समझाऊंगा सरल भाषा में, ताकि आप खुद समझे और दूसरों को भी समझा सके। खांसी क्या है पहले ही समझे। देखो, आयुर्वेद में खांसी को कांस कहा गया है। ये मुख्य रूप से वात, पित्त और कफ के असंतुलन से होती है। जब गले, फेफड़ों और श्वास नली में धूल, ठंड, संक्रमण या कफ जमा होता है तो शरीर उसे बाहर निकालने के लिए खांसी करता है। यानी खांसी आपका दुश्मन नहीं है, यह शरीर की सुरक्षा प्रक्रिया है। आप ये समझे कि ये हमें संकेत देता है कोई बड़ी बीमारी आने का। जब यह बार बार हो या लंबे समय तक चले या बहुत ज़्यादा परेशान करे, तब इसका इलाज बहुत जरूरी है। अब हम बात करेंगे खांसी के प्रकार के बारे में कि खांसी कितने प्रकार की होती है। सूखी खांसी, इसमें गला सूखा रहता है, खराश होती है, बलगम नहीं निकलता और रात को यह बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। नंबर 2, बलगम वाली खांसी। इससे छाती में जकड़न रहती है, खांसने पर कफ निकलता रहता है और अक्सर देखा गया है सुबह के समय यह बहुत ज़्यादा रहती है। नंबर 3, एलर्जी वाली खांसी। कई बार क्या होता है, हमारे घरों में धूल, धुआं या फिर हम परफ्यूम लगाते हैं, ये उससे शुरू हो जाती है। रोगी को बार बार छींक भी आती है और इन चीज़ों को वह सहन नहीं कर पाता। नंबर 4, पुरानी खांसी। जी हाँ दोस्तों, यदि आपकी खांसी 3 सप्ताह से ज़्यादा तक चले तो आप समझे कि ये पुरानी खांसी है। इसमें आप आयुर्वेदिक वैद्यजन या फिर डॉक्टर की सलाह जरूर लें और डॉक्टर के कहने पर अपनी जांच जरूर कराएं। मैं आपको एक बात बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। इसका मुख्य कारण क्या है पहले ये जाने। ठंडी चीजें नहीं खाना है, रात को देर तक नहीं जागना है और ठंडा पानी
नहीं पीना है। बार बार जुकाम नहीं होने देना है। धूल और ज़्यादा प्रदूषण में इनसे आपको बचाव करना है और आपकी पाचन शक्ति को कमज़ोर नहीं होने देना है। इन सब के बारे में आयुर्वेद क्या कहता है वो सुने। आयुर्वेद बोलता है, जब अग्नि यानी पाचन शक्ति कमजोर होती है तो कफ बढ़ता है और कफ बढ़े तो खांसी बढ़ती है। इस प्रकार आयुर्वेद में मुख्य रूप से यही बताया गया है। अब बात करते हैं कि यदि खांसी हो जाए तो इसका समाधान कैसे करें। ये बहुत जरूरी और महत्वपूर्ण जानने योग्य बात है। अब मैं आपको ऐसे उपाय बताने जा रहा हूं जो सरल है, सुरक्षित है और घर में आसानी से किए जा सकते हैं। सबसे पहले यदि आपको खांसी आ जाती है तो अदरक और शहद आपने क्या करना है, आधा चम्मच अदरक का रस ले लेना है और इसमें 1 चम्मच शहद मिलाना है। इसको आप दिन में 2 से 3 बार लें। यदि आपको सूखी खांसी है तो बहुत जल्दी आराम मिलेगा। बहुत अच्छा प्रयोग है ये, बहुत बार आजमाया हुआ। दूसरे नंबर पर क्या करें, यदि आपको सूखी खांसी है तो 5 से 7 तुलसी के पत्ते ले लेना है और उसमें 2 काली मिर्च और थोड़ा सा अदरक, इन सबको 1 कप पानी में उबाल लेना है और जब यह पानी आधा रह जाए तब आप इसे छान कर धीरे धीरे सामान्य होने पर पिए। नंबर 3 पर क्या करें, आप हल्दी वाले दूध का प्रयोग करें। रात को सोते समय 1 गिलास गुनगुना दूध, उसमें आधा चम्मच हल्दी डालें और उसका इस्तेमाल करें। इससे क्या होगा, आपके जो गले के अंदर सूजन है वो कम हो जाएगी और इन्फेक्शन बढ़ेगा नहीं। एक और साधारण प्रयोग बताता हूं। आप छोटी सी मुलेठी का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसे। इससे गले की खराश तो दूर होगी होगी, लेकिन सूखी खांसी में भी बहुत आराम मिलेगा। या फिर आप गर्म पानी में अजवाइन डालें और उसकी भाप लें। जब आप उसकी भाप लोगे तो आपकी छाती में जो जकड़न बनी हुई है वो खुल जाएगी। इन प्रयोगों में से आप कोई एक प्रयोग कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि बच्चों के लिए विशेष सावधानी करनी जरूरी है। छोटे बच्चों को हम तेज काढ़ा दे देते हैं, तो ऐसा न करें। जो शहद होता है वो 1 साल से छोटे बच्चों को नहीं देना चाहिए। बच्चों के लिए हल्का तुलसी पानी या आप किसी जानकार आपके आयुर्वेदिक डॉक्टर है या दूसरे डॉक्टर हैं उनकी सलाह जरूर ले। इसके रहते रहते हमको कुछ बातों से बचना होता है। वो क्या क्या चीजें हैं
जिनसे हम बच के अपनी खांसी को ठीक कर सकते हैं और दोबारा खांसी न आए। आपको दही, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स, ठंडा पानी और तला या भुना हुआ नहीं लेना है। ये सब के सब आपकी खांसी को बढ़ाएंगे, या फिर कई बार खांसी नहीं होती तो भी हो जाती है। जब आप कुछ दवा का इस्तेमाल कर रहे हैं तो कम से कम 5 से 7 दिन के लिए इनको बंद कर दें। और ये तो मैंने बताया भी आपको कि ज़्यादा पुरानी होने पर आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। लेकिन कुछ ऐसी कंडीशनें होती है जिसमें आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। वो क्या क्या है? जब खांसी करते करते रोगी को खून आए तो भी डॉक्टर को ज़रूर दिखाए, या फिर रोगी को ज़्यादा दिन तक तेज बुखार रहे तब भी डॉक्टर को ज़रूर दिखाए, या फिर सांस बहुत ज़्यादा फूलती हो, थोड़ा सा चलने पर हांफने लगते हो, तब भी आप ज़रूर दिखाए, और 3 हफ्ते से ज़्यादा खांसी हो तब भी आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाए और जांच कराए। साथियों, आयुर्वेद सिर्फ दवा नहीं है, ये आप भी जानते हैं। ये जीवन जीने का तरीका है। अगर हम समय पर ध्यान न दें तो खांसी जैसी समस्या बड़ी बीमारी नहीं बनती है। हमारा उद्देश्य है आयुर्वेद को घर घर तक पहुंचाना, ताकि लोग दवाइयों पर निर्भर न रहे बल्कि प्रकृति से जुड़े। अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो आप दूसरों तक भी जरूर पहुंचाएं। यदि आप एक भी वीडियो किसी दूसरे को साझा करते हैं और वो उसके लिए उपयोगी सिद्ध साबित हुई तो समझो आपने किसी की सेहत को बचा लिया। तो वो तो ठीक होगा ही, आपको भी खुशी होगी। इसलिए आप वीडियो को दूसरों तक भी जरूर पहुंचाएं। धन्यवाद। राम राम। जय माता जी की।